दोस्तों, आप सभी ने लोगों को खुद को साबित करने के लिए अजीबोगरीब चीजें करते हुए सुना होगा, लेकिन एक आदमी ने पूरा हवाई जहाज खा लिया। कैसे? आइए जानते हैं। फ्रांस के मिशेल लॉटिटो पनीर जैसी लोहे से बनी चीजें खाते हैं। वह अब तक एक साइकिल, बिस्तर, टीवी और एक ताबूत खा चुका है। उसे खाने का विकार था, जिसे पिका के नाम से जाना जाता है, जो एक मनोवैज्ञानिक विकार है जिसमें ऐसे पदार्थों के प्रति भूख होती है जो काफी हद तक गैर पोषक होते हैं। डॉक्टरों ने पाया कि उसके पेट में एक मोटी परत है और उसके पेट में एसिड सामान्य लोगों की तुलना में अधिक बनता है, जिसके कारण वह कुछ भी पचा सकता है। उनकी सबसे बड़ी उपलब्धि हवाई जहाज खाना है। इस शख्स ने 1978 से 1980 के बीच एक हवाई जहाज को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर खा लिया था।